Welcome to Rajendra Tandon videos. We take up another verse from Bhramar Geet, written by Suradas, who was a 16th century Hindu devotional poet and singer, known for his lyrics written in praise of Krishna. And he wrote them in thousands. A certain part of his creations have been named Bhramar Geet. The genesis of Bhramar Geet poems can be traced to Srimad Bhagavat Puran. According to the narration in the Puran, the inhabitants of Braj could not reconcile with the loss of Krishna to Mathura. The depth of their sorrow knew no bounds. Krishna sent Uddhav, a class fellow and a friend of his, to Braj to explain the divinity of his being to his parents Nanda and Yashoda. He told them that Krishna was formless, unborn, without a beginning and an end. Krishna was omnipresent. He advised them to look for this Krishna rather than the child they had been brought up. At this stage, the gopis, the cowmaids of Braj, who had assembled by this time, took Uddhav aside and probed him to learn as much as they could about their beloved Krishna. They repeatedly chanted Krishna's name. Meanwhile, a black bee flew into this assembly. The gopis taunted Uddhav through the medium of the black bee, that is the Bhramar. These verses are therefore known as Bhramar Geet, the song of the black bee. By referring to Uddhav as black bee, they refer to his complexion. Krishna himself was dusky, and so was his friend Uddhav. And the gopis have made fun of this again and again. Uddhav came to preach Nirguna Bhakti to the gopis so that they would stop thinking of Krishna all the time. They in turn rebuked him. And that is the subject matter of today's verse. Madhukar, kaun gaam ki reeti? Uddhav ji, what do you want us to follow? Which customs? ब्रज जुवतिन को जोग कथा तुम कहत सबई विपरीति. यू आर टीचिंग अस द लेसन इन जोग, इन द वर्शिप ऑफ निगुरु निर्गुण ब्रह्म. दिस इज अगेंस्ट ऑल अवर अंडरस्टैंडिंग. जा सिर फूल फुलेल मेली कई हरि कर ग्रंथे छोरी ता सिर भसम मसान पे सेवन जटा करत अघोरी. अवर ब्रेड्स वर टेकन केयर ऑफ बाई श्याम. ही यूज टू ऑयल देम, कूम देम, केयर अस देम, एंड यू वॉन्ट अस टू अलाउ अप्लाई एशिज ऑन देम लाइक द अघोरीज. रजन जटित तांटक विराजत अरु कमलन की ज्योत तिन श्रवणन पहरावत मुद्रा तो ही दया नहीं होत. इज दैट द वे टू ट्रीट यंग विमेन? हु यूज्ड टू बी अडोर्ड बाय कृष्ण. ही यूज्ड टू पुट कर्ण फूल ऑन अवर ईयर्स, pendants, ear tops,
lined with pearls. You want us to put kundals of the yogis in those ears? Have you gone mad? Are you bereft of all senses? Are you heartless? तो ही दया नहीं होती. बेसरी नाक कंठ मनी माला मुखर सार असबास इन मुख सिंगई कहूं बजावन भोजन आख पलास. We used to put on nose pins, rings around the nose, garlands of pearls. Our mouth was always fragrant with camphor. And now you tell us to blow on singhi like yogis. Aur keh rahe ho ki dhaak ke phool khao. You should be ashamed of yourself. On our body, he applied sandal paste. He applied kasturi. We put on clothes which were thin, flimsy, so that we as well as Krishna could look at our bodies. Jatan ko mrig mad ghasi chandan suksham pat phairaye. Suksham pat, thin clothing through which the breasts were visible, the nipples were prominent. तातन को रची ची पुरातन दई ब्रजनाथ पठाए. नाउ यू वांट अस टू पुट ऑन ओल्ड क्लोथ्स, वोर्न आउट क्लोथ्स. डज कृष्ण वांट अस टू ड्रेस लाइक दिस नाउ? वे अविनाशी ज्ञान घटेगो ये विधि योग सिखाए. दिस विजडम ऑफ योर्स इज नॉट फॉर अस, वी आर नॉट इंटरेस्टेड. करें भोग भरिपूर सूरतः जोग करें ब्रज आए. वी वॉन्ट टू एंजॉय लाइफ. प्लीज सेंड कृष्ण बैक. वील डांस विद हिम, लिसन टू हिज फ्लूट, केयरस हिम, एम्ब्रेस हिम, किस हिम, प्रेस हिम टू अवर ब्रेस्ट, ब्रिंग हिम अलोंग एंड डोंट आस्क अस टू बिकम सन्यासीज. हे भ्रमर, ये किस गांव की रीति है कि तुम ब्रिज की युवतियों को योग कथा बता रहे हो? ये तो नीति के विरुद्ध है. क्या तुम्हारे मथुरा में ऐसी ही उल्टी नीति चलती है? क्या वहां नव युवतियों को यही शिक्षा दी जाती है कि वो फटे पुराने कपड़े पहने और राख मुंह पर मले? कृष्ण तो हमें प्यार करते थे, हमारे बालों में सुगंधित तेल लगाते थे, हमारे बालों की गांठें खोलते थे, हमारे कानों में रत्न जटित कर्णफूल लगाते थे, मोती चमकते थे. और अब आप चाहते हो कि योगियों की भांति कांच के कुंडलों को पहनाएं. तुम्हें दया नहीं आ रही है? तुम इतने निष्ठुर क्यों हो गए हो? हमारे नाक में नथिया शोभित होती थी, गले में मनी माला, मुख कपूर की सुगंध से सदैव सुरभित रहता था. आज तुम उस मुख को सिंगी का बाजा बजाने को बोल रहे हो और भोजन के लिए मदार का फूल और ढाक खाने को बोल रहे हो. तुम्हें शर्म नहीं आती? हमने अपने जिस शरीर में कस्तूरी और चंदन घिसकर लगाया, जिस शरीर पर महीन वस्त्र धारण किए, उस शरीर को सजाने के लिए कृष्ण ने अब पुराने कपड़े भेजे हैं. तुम श्री कृष्ण को अविनाशी ब्रह्म कह रहे हो. चलो हमने मान भी लिया, लेकिन तुम पात्र और अपात्र का बिना विचार किए जो युवतियों को इस प्रकार का योग समझा रहे हो, उससे तुम्हारा ज्ञान घटेगा.
तुम्हें लोग अज्ञानी कहेंगे, वे वहां भले ही पूर्ण रूप से आनंद लें उपजा के साथ या दूसरी युवतियों के साथ, पर हम तो जब समझेंगे कि जब वो आकर हमें योग साधना सिखाएंगे, हमें प्यार करेंगे, तब वो यहाँ आके उनको मालूम हो जाएगा कि ये योग साधना कितनी कठिन है, प्यार करना आसान है, प्यार करने में सुख है। वो यहाँ आएंगे तो योग साधना को भूल जाएंगे। हमारे साथ तो उनका दिन रात का व्यवहार था, हम सब प्यार के साथी थे। सो उद्धव, ओ भ्रमर, जाओ और कृष्ण को वापिस भेजो। भ्रमर गीत इज नॉट ओनली वन ऑफ द मोस्ट सबलाइम राइटिंग्स ऑन विरह एंड श्रृंगार, बट इज ऑल्सो ए यूनिक डिस्कशन ऑन सगुन एंड निर्गुण। इन द कन्वर्सेशन बिटवीन द गोपीज एंड उद्धव वी फाइंड अ विटी रिपार्टी एंड पेनिट्रेटिंग सटायर। एवरी वर्स कैरीज न्यू इमेजेस, दे आर वेरी वेल ड्रॉन आउट। सूरदास वर्सेज नॉट ओनली रीच ए पिनेकल ऑफ इमोशनल कंटेंट बट are also rated high for a poet's craft. His language is simple, expression spontaneous, and words full of learning. He is rich in imaginative similes and metaphors. An eminent critic and author in Hindi, Hazari Prasad Dwivedi, says, Surdas jab apne priya varnan ka vishay आरंभ करते हैं तो माने अनाकार शास्त्र हाथ जोड़कर उनके पीछे पीछे दौड़ता है। देयर इज सच एन अबंडेंस ऑफ इमेजेस, सिमिलीज, मेटाफर्स एंड व्हाट नॉट। उपमाओं की बाढ़ आ जाती है, रूपकों की वर्षा होने लगती है। सूरदास इज वन ऑफ द